পাকিস্তান পাহগাঁওয়ে যা করেছে তার পরিপ্রেক্ষিতে ভারত সরকারকে জবাব দেওয়া উচিত শুক্রবার এই মন্তব্য করলেন ও প্রদ্যুৎ কিশোর দেব বর্মন তিনি বলেন যে ঘটনাটা কাশ্মীরে হয়েছে সেটা নিন্দনীয় এখানে বেছে বেছে হিন্দুদের টার্গেট করা হয়েছে কুমিল্লা নোয়াখালীতেও একটা সময় এরকম ঘটনা হয়েছিল ধর্মের নামে যে মানুষ সন্ত্রাসবাদ ছড়াচ্ছে এটা তার একটা উদাহরণ প্রসঙ্গত তিনি পাকিস্তান সহ বাংলাদেশের সংখ্যালঘু নির্যাতনের সমালোচনা করেন ये जो कश्मीर में हुआ है इसका जवाब हम देना चाहिए मैं सिर्फ कश्मीर के बारे में नहीं बोलूंगा क्योंकि हम लोग प्रोग्राम में है मैं जानता हूं कि बांग्लादेश में भी क्या हो रहा है और हमने पहले से कहा कि माइनॉरिटीज को टारगेट किया जा रहा है तो बांग्लादेश में जो माइनॉरिटीज को टारगेट किया गया और जो कश्मीर में हुआ ये बात क्लियर है कि फंडामेंटलिजा का कोई भी तरीका का फंडामेंटलिस्ट आप जस्टिफाई नहीं कर सकते और जैसे किसी को आइडेंटिफाई करके मारा गया वैसे ही तो कुमिला में भी हुआ 1946 में नुआखाली में भी हुआ और मैं यही बात अपने सी के दोस्त को बोलना चाहता हूँ कि आपको ओपनली जब कोई कम्युनल पॉलिटिक्स करता है हमारे नेबरिंग कंट्रीज में और इंडिया में भी तो आपको फेयर होना चाहिए जहाँ में गलती कुछ हो रहा है आपको बोलना चाहिए और हमें चुप नहीं बैठना चाहिए मैं इसी के लिए तो पहले भी मैंने बोला कि मानिक बाबू आज मुझे बहुत सीपीएम के लोग ने सवाल पूछा है कि आप क्यों ऐसा स्टांस ले रहे हो मैं बोल रहा हूँ कि आप भूल गए क्या आपके घर को जलाया गया आपके माँ बाप को ग्रैंड को मारा गया बलात्कार हुआ